खबर पर नजर। देखते रहिए आपका अपना YouTube न्यूज एक्सप्रेस, आवाज आपकी। YouTube न्यूज चैनल से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए ताजा खबरें आपके मोबाइल पर। आगे बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की ओर। अजमेर नगर निगम द्वारा सुभाष उद्यान में वाटर स्पोर्ट्स की शुरुआत की गई। अजमेर नगर निगम द्वारा सुभाष उद्यान के तालाब में पर्यटक अब पैडल बोट का आनंद ले सकेंगे। अजमेर नगर निगम द्वारा सुभाष उद्यान में वाटर स्पोर्ट्स की शुरुआत की गई। अजमेर नगर निगम द्वारा सुभाष उद्यान के तालाब में पर्यटक अब पैडल बोट का आनंद ले सकेंगे। आज नगर निगम की महापौर ब्रिज लता हाड़ा ने और उप महापौर नीरज जैन द्वारा विधिवत शुभारंभ किया गया। जी मैम, नगर निगम द्वारा आज सुभाष उद्यान में पैडल बोट का जो है आज शुभारंभ किया गया है और इस सुभाष उद्यान में जो पैडल बोट का पर पर्सन 50 रुपये किराया लगाया गया और सभी के लिए ये खुला हुआ है। पार्षद हमारे उनके लिए 50% का डिस्काउंट दे रहे हैं, तो आप सभी आइए और पैडल बोट का आनंद लीजिए। कितनी वोटिंग लगी है यहाँ पर? वोटिंग कितनी लगी है? 6 है लगभग। इसका टाइमिंग कब से कब तक का? टाइमिंग तो 6 से 10 से टाइमिंग। पद्मा डेयरी के निकट हुई युवक की हत्या मामले में मृतक की शिनाख्त जाकिर हुसैन के रूप में हुई। युवक की हत्या मामले में मृतक की शिनाख्त जाकिर हुसैन के रूप में हुई। मृतक जाकिर हुसैन 38 वर्षीय था तथा अपने जीजा मोहम्मद फारूक के साथ संजय नगर खानपुरा में रहता था। मृतक के जीजा फारूक मोहम्मद ने उसकी पहचान अपने साले के रूप में की। बाद में पुलिस ने मृतक के शव को पोस्टमार्टम कराने के बाद सब उनके सुपुर्द कर दिया। पुलिस हत्यारे की तलाश में जुटी है। मेरा नाम मोहम्मद फारूक शेख, मृतक जो है मेरा साला है और ये बस घर से ऐसे लापता रहता था 6 से 8 महीने और इत्तेफाकन रात को पता नहीं किस वजह से इसकी मौत हुई है, मुझे भी मालूम नहीं है अभी। अब पुलिस मुआयने के बाद ही मालूम पड़ पाएगा। कुछ मालूम चला आपको? हाँ, कुछ सुना है ऐसा कि किसी ने मारा है। तो आपने पत्ती होती है? दर्ज कराया कलेक्टर में? हाँ, अभी कराएंगे मुकदमा दर्ज। और शव जो आपने ले लिया अभी? जी, शव हम प्राप्त कर रहे हैं। कौन है, क्या लगता है आपके और कहाँ के रहने वाले हैं? मैं खानपुरा, संजय नगर खानपुरा अजमेर का रहने वाला हूँ। वो मेरा साला है, मृतक जो है मेरा साला है, साथ में मेरे साथ ही रहता है। क्या नाम था? जाकिर हुसैन। क्या उम्र है इनकी? इसकी है करीब 37-38 साल, 37 साल। करते थे बाद? नहीं, इसका कुछ नहीं, कुछ पता ही नहीं चलता था। घर भी नहीं आता था 6-6, 7-7 महीने। ये भी वहीं रहता था वैसे तो खानपुरा ही, लेकिन कभी 6-6, 7-7 महीने आता ही नहीं था। आपका नाम बताइए। मोहम्मद फारूक शेख। आदर्श नगर थाना पुलिस ने 27 मई को पर्वतपुरा बाईपास से लूट की वारदात को अंजाम देने वाले 4 आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया, जिन्हें न्यायालय में पेश कर कार्यवाही अंजाम दिया जा रहा है। बाईपास स्थित खालसा पेट्रोल पंप के पास से अज्ञात बदमाशों द्वारा ट्रक चालक भैरव सिंह के साथ धक्का मुक्की कर लूट की वारदात को अंजाम दिया गया। 4 आरोपी पीड़ित का ट्रक लेकर फरार हो गए। पीड़ित ने घटना की शिकायत आदर्श नगर थाने में दर्ज करवाई, जहां आदर्श नगर थाना पुलिस ने कार्रवाई को अंजाम देते हुए चारों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। और जानकारी देते हुए आदर्श नगर थाने में सब इंस्पेक्टर कन्हैया लाल ने बताया कि पीड़ित भैरव सिंह की शिकायत के आधार पर कार्रवाई को अंजाम देते हुए भागचंद, नेमीचंद, चौथमल और गोविंद को गिरफ्तार किया गया। दिनांक 27/5/2022 को परिवादी श्री भैरव सिंह ने एक रिपोर्ट दर्ज कराई कि मैं ट्रेलर का चालक हूं और मैं दिनांक को 27 को ट्रेलर लेकर के यहाँ खाली करने के लिए आया था और शाम को रात को मैंने ट्रेलर खड़ा कर रखा था। इतने में ही एक मांगिल भागचंद नाम का आदमी जो पूर्व में ही मेरे मालिक की गाड़ी चलाता था, मेरे को धक्का मुक्की दे करके मेरा ट्रक लूट के चले गए थे, जिस पर प्रकरण दर्ज किया जाकर अनुसंधान किया गया। दोनों ने अनुसंधान मुलजिम की तलाश की जा करके भागचंद सनोप मिस्त्री लाल, नेमीचंद सनोप मिस्त्री लाल, चौथमल और गोविंद को गिरफ्तार किया गया है, जिनसे लूटा हुआ ट्रोला भी जब्त बरामद कर लिया गया। सर, कहाँ से लूटा था इन्होंने? ये अपने पर्वतपुरा खालसा पेट्रोल पंप के पास में है, वहाँ से हाईवे से लूट गया। किन धारा में मुकदमा दर्ज हुआ था? 392 IPC में मुकदमा दर्ज किया गया। कहाँ के रहने वाले आरोपी? यह 2 भागचंद और नेमीचंद बिनाई के हैं, गोविंद और चौथमल विजयनगर के। किसी तरह का मुकदमा है क्या इन लोगों पर?
इनके पूर्व में भी पहले आपराधिक रिकॉर्ड है, पहले भी जेल में रहे हुए हैं। आज कोर्ट में पेश किया जा रहा है, जिसमें एक का जेसी रिमांड प्राप्त किया जा रहा है और 2 को एक का पीसी रिमांड प्राप्त किया जा रहा है और 2 को जेसी को, 3 को जेसी के कन्हैयालाल सब इंस्पेक्टर पुलिस थाना। दरगाह निजाम गेट से मदार गेट तक 36 लाख रुपए की लागत से बनने वाली सड़क का रविवार को वासुदेव देवनानी ने श्री गणेश किया। के विकास की दृष्टि से उत्तर विधायक वासुदेव देवनानी द्वारा एक अभियान चलाया जा रहा है। उसी क्रम में रविवार को दरगाह के निजाम गेट से मदार गेट तक 36 लाख रुपए की लागत से बनने वाली सड़क का विधायक देवनानी ने श्री गणेश किया और जानकारी देते हुए बताया कि वासुदेव देवनानी ने बताया कि गत 1 वर्ष से उत्तर विधानसभा क्षेत्र में लगभग 16 करोड़ रुपए की लागत से सड़कों का निर्माण हुआ है और आगामी वित्तीय वर्ष में लगभग 20 करोड़ रुपए की लागत से सड़कों का निर्माण किया जाएगा। अजमेर में सड़कों के विकास की दृष्टि से गत कई दिनों से एक अभियान चल रहा है। उसके तहत आज निजाम गेट से लेकर के और मदार गेट तक सड़क के निर्माण का श्री गणेश किया है। लगभग इसकी 36 लाख रुपए लागत आएगी और गत 1 वर्ष के अंदर लगभग 16 करोड़ की सड़कें अजमेर में बनवाई हैं और आगामी वित्तीय वर्ष में 20 करोड़ से अधिक राशि की सड़कें बनने जा रही हैं, ताकि अजमेर शहर की उत्तर की कोई भी ऐसी सड़क न हो जिससे लोगों को परेशानी अनुभव की हो। यहाँ चारों बाज़ार के एसोसिएशन ने अपनी कुछ बातें रखी हैं। निश्चित रूप से सड़क अच्छी बनेगी और साथ में इसमें अपील करूँगा कि सारे व्यापारी बंधु और जनता जिस समय सड़क निर्माण हो रही हो उसमें ट्रैफिक को कंट्रोल करने में अपना सहयोग प्रदान करें। बाकी यहाँ की बिजली की तारें जो लटक रही हैं उसकी समस्याएं लोगों ने बताई हैं, उसका निश्चित रूप से अधिकारियों से चर्चा करूँगा। बरसात के पानी की भी इन्होंने चर्चा की है, उससे भी संबंधित तकनीकी जानकारी लेकर के इसका भी समाधान करेंगे। और मैं समझता हूँ कि यह अजमेर के जनता का जो असीम प्यार और स्नेह मिला है, जिनके आशीर्वाद से मैं इतना सब कुछ कर पा रहा हूँ, वो लगता है कि आशीर्वाद लगातार बना रहेगा और अजमेर की कोई भी सड़क ऐसी नहीं बचने देंगे जिसमें कहीं ना कहीं उसका निर्माण नहीं हुआ हो या उसमें खड्डे हों। इसलिए पिछले दिनों हमने सब कुछ किया है और आगे भी लगातार अजमेर के विकास में कोई कमी नहीं आने दी जाएगी। अभी जैसा पाथवे बना है, जिस प्रकार से ये एलिवेटेड रोड बन रहा है, जिस प्रकार से सुभाष उद्यान का विकास हुआ है, मैं समझ लगातार अजमेर के विकास पिछले दिनों के एक इतिहास कायम करेगा, ऐसा मेरा विश्वास है। मैं आशा करता हूँ इस सड़क बनने से व्यापारियों को, जायरीनों को और यहाँ पे जो लोग यहाँ से निकलते हैं नगरवासियों को इसका लाभ मिलेगा। महिला जागृति मंच अजमेर द्वारा शिक्षार्थियों के सर्वांगीण विकास हेतु रविवार को जन शिक्षण संस्थान पंचशील में निःशुल्क सलाहकार शिविर का आयोजन किया गया। जागृति मंच अजमेर द्वारा शिक्षार्थियों के सर्वांगीण विकास हेतु रविवार को जन शिक्षण संस्थान पंचशील में निःशुल्क सलाहकार शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें सलाहकारों द्वारा छात्र छात्राओं की समस्याओं का समाधान किया गया। महिला जागृति मंच अजमेर ने आज एक काउंसलिंग कैंप का आयोजन किया है यहाँ पंचशील नगर में, जिसमें 10वीं 12वीं और कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स के लिए काउंसलिंग कैंप का आयोजन किया गया है। महिला जागृति मंच ने एक प्रयास किया है कि 10वीं के बाद बच्चों को जो विषय संबंधी वो समस्या होती है और 12वीं के बाद उनको कॉलेज में एडमिशन किस तरह से मिले और उसके बाद कॉलेज पास होने के बाद उनको रोज़गार कैसे मिले, इस विषय से संबंधित आज पदाधिकारियों को यहाँ बुलाया है। बैंक अधिकारी, प्रशासनिक अधिकारी, विभिन्न विद्यालयों के अधिकारी और महाविद्यालयों के काउंसलिंग अधिकारी, सलाहकार शिविरों के अधिकारियों को यहाँ पे बुलाया है, जिन्होंने बच्चों की समस्याओं, अपने विषय से संबंधित, अपने कॉलेज के एडमिशन से संबंधित जो भी उनको समस्याएं हैं जिससे वो जूझ रहे हैं और जिनको पेरेंट्स को भी पता नहीं होता है, ऐसी समस्याओं को दूर करने के लिए आज हमने इस शिविर का आयोजन किया। और यहाँ पे काफ़ी बच्चों ने इसको बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया और अपनी सारी भ्रांतियों को और उनसे विषयों से संबंधित या अपने कॉलेज के संबंध या अपनी शिक्षा से संबंधित जो इनकी प्रॉब्लम्स थी, आज खुलकर एक खुला मंच हमने उनको दिया है कि उन्होंने आज अपने अपने विषयों को कौतूहल सा दूर करते हुए अधिकारियों से बात की है और भ्रांतियों को दूर किया है।
आज यूको बैंक के जोनल प्रबंधक मैनेजर मिस्टर नेनू काकानी जी, प्रशासनिक अधिकारी सुरेश सिंधी जी, भगवंती यूनिवर्सिटी के सलाहकार शिविर के अधिकारी मयंक सक्सेना जी, और गवर्नमेंट कॉलेज की रीना व्यास मैम जी, और भगवंती यूनिवर्सिटी के ही नीति मेहता जी, और भी कई तरह के काउंसलर आए हैं, और जो अपने विषयों में जो पदाधिकारी हैं। और इसके अलावा जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम होते हैं, बैंक, रेलवे, आरपीएससी के विभिन्न तरह के जो भी प्रोग्राम होते हैं या जो भी इनकी विषय में बताते हैं, वो काउंसलर भी आज आए हैं और बच्चों से उन्होंने उनकी समस्याओं को दूर किया। पूजा तोलानी, महिला जागृति मंच अध्यक्ष। भीषण गर्मी के मद्देनजर वार्ड नंबर 4 के पार्षद ज्ञान सारस्वत ने पशु पक्षियों के लिए पानी के परिंदों का वितरण किया। की पीड़ा और परेशानी को ध्यान में रखते हुए वार्ड नंबर 4 के पार्षद ज्ञान सारस्वत के नेतृत्व में सामाजिक क्षेत्र से जुड़े क्षेत्रीय लोगों ने वार्ड नंबर 4 के माधव मार्ग पर पशु पक्षियों के पानी हेतु परिंदों का वितरण किया गया। इसमें क्षेत्रीय लोगों ने बढ़ चढ़कर अपनी भागीदारी दर्ज करवाई। वार्ड के माधव मार्केट रामनगर के अंदर मूक पक्षियों की सेवार्थ यूएस ऑप्टिकल के द्वारा लगभग 150 पानी के परिंदे पक्षियों के लिए बांटे गए, और यह परिंदे वितरण का कार्यक्रम लगातार जारी रहेगा। मैं संपूर्ण क्षेत्र की ओर से यूएस ऑप्टिकल और संबंधित सभी साथियों को धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ। कला अंकुर नाट्य प्रकोष्ठ रंगमंडल अजमेर की ओर से सूचना केंद्र स्थित ओपन थिएटर में पुनः मिलन नाटक का मंचन किया गया। कला अंकुर नाट्य प्रकोष्ठ रंगमंडल अजमेर की ओर से सूचना केंद्र स्थित ओपन थिएटर में पुनः मिलन नाटक का मंचन किया गया, जिसमें रंगमंडल के लगभग 12 कलाकारों ने नाटक के माध्यम से अपनी कला का मनमोहक प्रदर्शन किया। नमस्कार, मेरा नाम है ऋषभ हर्षवाल और मैं कला अंकुर के नाट्य प्रकोष्ठ रंगमंडल से हूं, और तकरीबन 2 वर्षों बाद रंगमंडल अपना एक नाटक लेकर आया है जिसका शीर्षक है पुनर्मिलन, जो कि कोविड आपदाओं के दौरान जो विभिन्नता आई या जो परेशानियां आई और जिस वजह से हम एक दूसरे से दूर हुए या कहीं ना कहीं अटक गए, तो उस दौरान क्या परिस्थिति उत्पन्न होती है एक परिवार के अंदर, और उनकी पुरानी जो कहीं ना कहीं मन के अंदर उनकी जो खटास थी या एक दूसरे के प्रति जो द्वेष भाव थे वो किस तरीके से मिट जाते हैं और कैसे वो परिवार पुनः एकजुट होता है। इसी कहानी को चरितार्थ करता है हमारा नाटक पुनर्मिलन, और इसका निर्देशन मैंने किया है। मेरा नाम ऋषभ हर्षवाल है और रंगमंडल पूर्व में भी हर वर्ष नाटक करता आया है। तकरीबन 14 से 15 वर्षों से ये निरंतर अजमेर शहर के अंदर एक्टिव रहा है, और आज अजमेर शहर के सूचना केंद्र भारतीय मजदूर संघ की ओर से आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ की कार्य समिति की बैठक आयोजित की गई। भारतीय मजदूर संघ की ओर से आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ की कार्य समिति की बैठक रविवार को हाथीपाटा पावर हाउस सभागार में आयोजित की गई, जिसमें आंगनबाड़ी से जुड़े मुद्दों पर चर्चा कर रणनीति तैयार की गई। आज की जो बैठक है ये अपना आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ है, उसकी प्रदेश की कार्य समिति की बैठक है। पर आपके ध्यान में एक विषय लाऊं। भारतीय मजदूर संघ ने 6 मई 2022 को जयपुर में एक विशाल रैली आयोजित की थी, जिसमें 30,000 से अधिक संख्या थी। 31 सूत्री मांग पत्र हमने उसमें दिया था, और विशेष रूप से राज्य सरकार द्वारा निजी क्षेत्र, निगम और सरकारी क्षेत्र, इनके जो कार्मिक हैं इनको आपस में लड़ाने का प्रयत्न किया जाता है। जैसे ये कभी एक ओल्ड पेंशन स्कीम की जिन्होंने बात की, घोषणा की, सरकारी कर्मचारी हैं उसको लाभ मिल रहा है उसका, पर जो निगम में रोडवेज हैं, बिजली हैं, अभी भी रोडवेज और बिजली के जो नियमित खबरों से बने रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपके यूट्यूब न्यूज चैनल को अभी लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा, तब तक के लिए इजाजत।